बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज हमारी न्यू वॉशिंग मशीन आई, तो आज दिखाती हूँ। ये हमारी न्यू वॉशिंग मशीन। एक सेकंड फोकस हो जा। किचन मत देखना, बस वॉशिंग मशीन ही देखना। जैसी है इसके अंदर ओए घूम रही है। गाइस अभी 7 बज रहे हैं। मैं 6 बजे करीब तक सो गई थी दिन में, और फिर अभी उठी हूँ। 1 घंटा हो गया। मैंने अपनी मैथ्स की रिवीजन कर ली है। कल मेरा टेस्ट है और अयान हिंदी का कर रहा है। मैंने उसको पहले के 4 दिए हैं। हेलो फ्रेंड, चाय पी लो। थोड़ा तेज बोल। हेलो फ्रेंड, चाय पी लो। और इसने अभी अब तीसरे वाले पे है। अभी मैंने इसको 4 दिए हैं, उसका 7 है ना, तो अभी 3 बाद में दूंगी। देखो एक फटका टूट गया। अयान ने पता क्या किया है? अयान ने इसको ऐसे पकड़ा था, ऐसे करके तोड़ दी थी। और अयान अब लिखना क्या है? ये ब्लैक वाली मेरी राइटिंग है, जो कि बहुत सुंदर है। पापा खिचड़ीपुर तक गए थे, सब्जियां वब्जियां लानी होगी शायद, इसलिए गए होंगे। और अभी मैंने अपनी पढ़ाई कर ली है, तो अभी मैं आराम फरमाइश करूंगी थोड़ा सा। इसको भी देख लूंगी क्या कर रही है। मेरी कमर। तो मैंने एक छोटी सी कॉपी बनाई है, और मैं यहाँ पर एक और बनाने की प्लानिंग चल रही है। यहाँ पे अब मैं 2 और बनाऊंगी। तो आपने देखा मैंने एक और बना दी है। ये मैं इस पे यहाँ लिख दूंगी इंग्लिश, और इस पे लिख दूंगी EVS, तो बन गई। या तो इसमें लिख देंगे मैथ्स। हम धूप लेने आ गए हैं, मेथी काट रहे हैं। और इतनी मेथी मैंने करी है, जो गेस ने ले ली है, और ये मैंने इतनी करी है। देख रहे हो कितनी सारी करी है इतनी। अभी हम सो गए थे और शाम हो गई। मैं उठ गई हूँ अभी आधे 20-21 मिनट पहले ही उठी हूँ। खुजली करिए यार, तो क्या हो गया। और मैं इंग्लिश रीडर पढ़ रही हूँ। उल्टा दिख रहा होगा ज़रूर। उसमें मैं पोयम पढ़ रही हूँ, थॉमस एल्वा एडिसन के क्वेश्चन आंसर्स और वर्ड मीनिंग कर रही हूँ। देखो लेसन है। डिफिकल्ट ये वाला है, और सबसे इजी वाला ये है। लिखवाऊंगी भी मैं। ओके बहुत स्पीड बहुत कम हो गई। ओके, और ये सबसे इजी है ये वाला। आंसर करके लिख। वॉक कराने गए थे, हमने देखा है। और अब हम आ भी गए हैं, और अभी हम कितने बजे खाना खाएंगे? अभी 8-8:30 बजे करीब तक खाना खा लेंगे, फिर वापस और को वॉक पर जाएंगे। और मैं एक बात बताऊँ तो मैं एक पराठा बाहर वाले डॉगीज के लिए भी ले जाती हूँ, खिलाती हूँ। और हाँ, एक बात बताऊँ, ऐप है ड्यूलिंगो, उसमें मैं जर्मन सीख रही हूँ, तो आप भी ज़रूर सीखना। और ये बता दूँ, प्रमोशन नहीं है, मैं तो बस बता रही हूँ। तो अभी हम मोरियो को वॉक पे लेकर आए। मैं इतनी देर इसलिए कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ चल रही है और मेरी आवाज़ नहीं आई। तो हम अभी घर जा रहे हैं। चलो अयान और सदी और मेरे से आ गया। चलो खा रही हूँ मेथी के पराठे में दालू मेथी। और यहाँ पे सर्व जैसी लग रहा है। ये रही मम्मा, ये अयान यूट्यूब पे माइनक्राफ्ट देखते हुए, तभी हम खाना खाते हैं। काफ़ी। अगर आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगा तो इसको लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। देखते हैं आज मुझे कौन से क्लास मिला है। ओह, लोअर क्लास। हाँ यार, मुझे लोअर क्लास ही क्यों मिला। चलो मैंने ये निकल दी, मीठी को कॉल करता हूँ। हेलो मीठी, तेरे को कौन सा क्लास मिला है? मुझे तो अपर क्लास मिला है, तुम्हें? मुझे तो लोअर क्लास मिला है। कोई नहीं, मेरे पास मिडिल क्लास की शर्ट है, मैं तुम्हारे को दे दूंगी। थैंक यू सो मच मीठी। यू आर वेलकम। यार मीठी कब आएगी? में आ गई, लो मिडिल क्लास की शर्ट।
ओके थैंक यू मीठी। बाय। बाय। चलो उसका पेन लेता हूँ। फाइनली मुझे मिडिल क्लास की शर्ट मिल गई। अपर क्लास की शर्ट चाहिए, मेरे को पता है किसके पास है वो। मीठी जल्दी से मेरे घर आ जाओ। क्या यार, मैं जल्दी से आती हूँ। हाँ क्या हुआ? टाइम करने का आ गया। नहीं छोड़ो